OPPO Phone SIM Card Not Detected Problem तो दोस्तो यह दि आपको यहाँ पे SIM Card Not Detected Problem अपने OPPO Phone पे तो उसे कैसे आप Solve कर सकते हो इस वीडियो में आपको बताऊँगा वीडियो के साथ बनी रहे है चैनल को सबस्क्राइब कीजेगा बेल आइकन दबाईए साथी साथ इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दिजेगा यहां पर देखिए दोस्तों आपको जो sim card not detected problem आता है यहां पर मैं आपको solution जो बताऊंगा तीन मैं आपको settings बताऊंगा ठीक है जो भी है दो है तो दोनों sim card निकाल देना है उसके बाद में दोस्तों आपको mobile को switch off कर देना है उसके बाद में अपना sim card को भर दीजेगा और mobile को switch on कीजे आपका problem solve होना चाहिए यह पहला step है ठीक है यह दी problem solve होता है बढ़िया है यह दी solve नहीं होता है तब आपको अपने mobile के settings पर जाना है और mobile के settings पर जाने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है mobile के settings में आपको जाना है और additional setting पे आना है या फिर आपके mobile में show करे more settings उस पे आने के बाद में आपको एकदम नीचे आना है और यहाँ पे ढूनना है ठीक है किसी का नीचे की जगा ओपर किसी का middle में आपको show करे backup and reset पे आपको आना है उसके बाद में सबसे नीचे reset to factory settings पे आपको click करना है उसके बाद में यहाँ पे reset system setting only पे click करना है ठीक है उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे reset system setting कर देना है यह करने के बाद में दोस्तों reset system setting only पे आपको click कर देना ठीक है उसके बाद में आपका system का, चाहे वो phone का हो, hotspot, wifi, camera जितना भी है, वो सारा system का setting जो है, वो reset हो जाएगा, reset होने के बाद में दोस्तों आपका problem जो है, वो solve हो जाएगा, तो दोस्तों ये था 2 solution, 90% तो ये 2 करने के बाद में आपका problem solve हो जाएगा, फिर भी नहीं होता है, तो आपको क्या करना है, आपको अपने phone में आना है, और उसके बाद में आपको यहाँ पे settings के अंदर में ढूनना है, software updates पे, यदि आपका software आपको update मांग रहा है, तो आपको ये update कर देना है, ठीक है, ये 3 करने के बाद में definitely आपका problem solve हो जाएगा, ठीक है, उम्मीद करता आपको वीडियो पसंद आया होगा, thanks for watching.